मिस्टर अशोक सर, कोई आपसे बात करना चाहता है। हेलो मिस्टर अशोक, क्या मेरी आवाज़ आपके कानों तक जा रही है? कोई आपसे बात करना चाहता है अशोक सर। बस आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, जरा सा समय निकाल कर फ़ोन उठा लीजिए ना। मिस्टर अशोक, प्लीज पिक अप द कॉल। हेलो मिस्टर अशोक, प्लीज पिक अप द कॉल। किसी ने आपको कॉल किया है मिस्टर अशोक, प्लीज फ़ोन उठा लीजिए ना। प्लीज पिक अप द कॉल।